मेरी पसंदीदा प्रेम कविताओं की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए हिंदी की सुपरिचित कवित्री निर्मला ठाकुर की कविताएं। श्रीमती निर्मला ठाकुर की कविताएं मुख्य रूप से प्रकृति, परिवार, प्रेम और स्त्री के आसपास रची बसी गई हैं। उनकी कविताओं में बनते बिगड़ते बीतते हुए जीवन के प्रति एक दृढ़ अस्वीकार है। कैशोर ही सर्वोत्तम विषय है, वही लक्ष्य है और उसका निकल जाना जीवन के नष्ट होने की प्रक्रिया का आरंभ है। प्रेम ने उनके जीवन में चारों ओर दुख ही दुख बिछा दिया। उनकी कविताएं दुख का घोषणा पत्र है। चले जाने, अकेले होते जाने, अपने प्रति, परिवार और प्रेमी के उदासीन होते जाने की धूसर कथाएं हैं श्रीमती निर्मला ठाकुर की प्रेम कविताएं। आइए सुनते हैं उनकी कुछ प्रेम कविताएं। उनकी कविता का शीर्षक है स्वाति नक्षत्र की तरह होता है प्यार। स्वाति नक्षत्र की तरह होता है प्यार, किसी किसी के नसीब में होने के लिए उगता है। स्वाति नक्षत्र की तरह होता है प्यार, किसी किसी के नसीब में होने के लिए उगता है। तुम वही थे नक्षत्र जिसके आने पर जान नहीं सकी थी। तुम वही थे नक्षत्र जिसके आने पर जान नहीं सकी थी। बिना पहचाने जाने दिया दूर, खो दिया ऐसे नक्षत्र को जो नहीं उगेगा मेरे लिए अब फिर कभी भी। स्वाति नक्षत्र की तरह होता है प्यार, किसी किसी के नसीब में होने के लिए उगता है। तुम वही थे नक्षत्र जिसके आने पर जान नहीं सकी थी। बिना पहचाने जाने दिया दूर, खो दिया ऐसे नक्षत्र को जो नहीं उगेगा मेरे लिए अब फिर कभी भी। निर्मला ठाकुर की दूसरी कविता शीर्षक है अंततः। तुमने फेंक दिया लावारिस लाश की तरह। तुमने फेंक दिया लावारिस लाश की तरह, अपने विश्वासघात से बारंबार क्षत विक्षत करते। तुमने फेंक दिया लावारिस लाश की तरह, अपने विश्वासघात से बारंबार क्षत विक्षत करते। प्यार को उपेक्षा के हास्य में बदलते, ईमानदार शब्द को झुठलाते, हर कहीं बात उसकी चुटकियों में उड़ाते और मसलते हुए। तुमने फेंक दिया लावारिस लाश की तरह, अपने विश्वासघात से बारंबार क्षत विक्षत करते, प्यार की उपेक्षा को हास्य में बदलते, ईमानदार शब्द को झुठलाते, हर कही बात उसकी चुटकियों में उड़ाते और मसलते हुए उसके संपूर्ण अस्तित्व को नकार कर तब्दील कर दिया तुमने जिंदा लाश में। और फिर एक दिन उसके संपूर्ण अस्तित्व को नकार कर तब्दील कर दिया जिंदा लाश में। और फिर एक दिन अंततः तुमने फेंक दिया लावारिस लाश की तरह, अपने विश्वासघात से बारंबार क्षत विक्षत करते प्यार को उपेक्षा के हास्य में बदलते हुए जिंदा लाश में तब्दील कर दिया तुमने। और फिर एक दिन
और अब सुनिए निर्मला ठाकुर की एक और कविता। कविता का शीर्षक है समय लौटता नहीं कभी। पत्थर का पर्दा पड़ा था सामने आंखों के, पत्थर का पर्दा पड़ा था सामने आंखों के। प्रेम का गहरा झूठ नहीं दिखाई पड़ा जो पारदर्शी था। प्रेम का गहरा झूठ नहीं दिखाई पड़ा जो पारदर्शी था। पत्थर का पर्दा पड़ा था सामने आंखों के। उस सच को झूठ समझने की भूल गलती ढो रही है अनंत काल से वो। उस सच को झूठ समझने की भूल गलती ढो रही है अनंत काल से वो। पछाड़ती जा रही है अपने को कपड़ों सा, पछाड़ती जा रही है अपने को कपड़े सा। अब कुछ भी कर ले समय लौटता नहीं कभी। बहती हुई नदी की धारा सा पत्थर का पर्दा पड़ा था आंखों के सामने। प्रेम का गहरा झूठ नहीं पड़ा दिखाई जो पारदर्शी था। उस सच को झूठ समझने की भूल गलती ढो रही है अनंत काल से वो। पछाड़ती जा रही है अपने को कपड़ों सा। अब कुछ भी कर ले समय लौटता नहीं कभी। बहती हुई नदी की धारा सा समय लौटता नहीं कभी। बहती हुई नदी की धारा सा। और अब सुनिए निर्मला ठाकुर की एक और छोटी सी कविता। शीर्षक है संभव नहीं है। अब मेरे लिए संभव नहीं है प्रेम कोई अनुभव दोहराना। अब मेरे लिए संभव नहीं है प्रेम कोई अनुभव दोहराना। बार बार ज्वार वेग में पाल से तने फैलते दिन गुजारना। अब मेरे लिए संभव नहीं है। अब मेरे लिए संभव नहीं है प्रेम कोई अनुभव दोहराना। बार बार ज्वार वेग में पाल से तने फहरते दिन गुजारना। उन्हीं उन्हीं सड़कों पर चलना छुअन में अपने को छलना। लहर और चांदनी और संगीत की मोहक धुन पर प्रेम की नौका संवारना। अब मेरे लिए संभव नहीं है। अब मेरे लिए संभव नहीं है प्रेम कोई अनुभव दोहराना। बार बार ज्वार वेग में पाल से तने फहरते दिन गुजारना। उन्हीं उन्हीं सड़कों पर चलना छुअन में अपने को छलना। लहर और चांदनी और संगीत की मोहक धुन पर प्रेम की नौका संवरना। नहीं, संभव नहीं है। कुछ भी का फिर से आना, कुछ भी का फिर से आना संभव नहीं है। अब संभव नहीं है मेरे लिए प्रेम कोई भी अनुभव दोहराना। और अब सुनिए निर्मला ठाकुर की एक और कविता। कविता का शीर्षक है पता है। तुम्हें पता है मैं अब पहले से बदल गई हूं। तुम देखो तो क्या से क्या हो गई हूं। तुम्हें पता है मैं अब पहले से बदल गई हूं। तुम देखो तो क्या से क्या हो गई हूं। तुम्हें ईर्ष्या हो सकती है कि लोग मेरे पास बैठते हैं, उन्हें अच्छा लगता है। तुम्हें ईर्ष्या हो सकती है कि लोग मेरे पास बैठते हैं, उन्हें अच्छा लगता है। भली लगती है मेरी आवाज, गौरवान्वित होते हैं मेरे पास। भली लगती है मेरी आवाज, गौरवान्वित होते हैं मेरे पास। फर्क इतना है कि तुम्हें मेरी उदासी भाती है,
फर्क इतना है कि तुम्हें मेरी उदासी भाती है कि उदासी भरे क्षणों में कहीं तुम थे, कि तुम्हारा पास बैठना मुझे खूबसूरत बनाता था। भली लगती है मेरी आवाज, गौरवान्वित होते हैं मेरे पास। फर्क कितना है कि तुम्हें मेरी उदासी भाती है कि उदासी भरे क्षण में कहीं तुम थे, कि तुम्हारा पास बैठना मुझे खूबसूरत बनाता था। मेरी पलकों में जमी आर्द परतें न तुमने देखी, दुनिया के देखने का तो प्रश्न ही नहीं। मेरी पलकों में जमी आर्द परतें न तुमने देखी, दुनिया के देखने का तो प्रश्न ही नहीं। कभी चुप की मोहर लगा बैठूं तो बोर की मोहर लगा बैठूं, कभी चुप की मोहर लगा बैठूं तो बोर की मोहर लगा बैठूं, तो बोर दिखती हूं। खनखनाती हंसी फेंक दर्शक बन बैठती हूं, खनखनाती हंसी फेंक दर्शक बन बैठती हूं। यूं हमेशा देते देते दूसरों का कहा सुनते, मेरे पास बचा है एक मुखौटा। यूं हमेशा देते देते दूसरों का कहा सुनते, मेरे पास बचा है एक मुखौटा, जिसे रात के अंधेरे में उतार देती हूं और तब मात्र अपनी होती हूं, जिसे रात के अंधेरे में उतार देती हूं और तब मात्र अपनी होती हूं। तुम्हें पता है मैं अब पहले से बदल गई हूं। तुम देखो तो क्या से क्या हो गई हूं, तुम देखो तो क्या से क्या हो गई हूं। निर्मला ठाकुर की एक और कविता, शीर्षक है तुम्हारे लिए। मैंने लिखी थी तुम्हारे लिए एक कविता, कितनी बार सोचा तुम्हें सुनाऊं। रात भर मैंने लिखी थी तुम्हारे लिए एक कविता, कितनी बार सोचा तुम्हें सुनाऊं। रात भर अंधेरे में दीवार से लग चुप सोचा, कोशिश करूंगी तुम्हें पाने की। मैंने लिखी थी तुम्हारे लिए एक कविता, कितनी बार सोचा तुम्हें सुनाऊं। रात भर अंधेरे में दीवार से लग चुप सोचा, कोशिश करूंगी तुम्हें पाने की। पुनर्जन्म नहीं होता है, अटूट थकन में चुप निहारती हूं सूने आकाश को। खट की आवाज कहीं होती है, अटूट थकन में चुप निहारती हूं सूने आकाश को। खट की आवाज कहीं होती है, चौंक जाती हूं कहीं अपने भीतर होता है सन्नाटा। चौंक जाती हूं कहीं अपने भीतर होता है सन्नाटा। कितना अपनापा है कि अकेला छोड़ जाता है। सन्नाटा कितना अपनापा है कि अकेला छोड़ जाता है। कहीं अपने भीतर होता है सन्नाटा, कहीं अपने भीतर होता है सन्नाटा। कितना अपनापा है कि अकेला छोड़ जाता है। पटापट टूटती हैं शिराएं, पटापट टूटती हैं शिराएं, पछाड़ खाती संवेदनाएं कहां से कहां ले जाती हैं मन के सूने बियाबान में। पटापट टूटती हैं शिराएं, पछाड़ खाती संवेदनाएं कहां से कहां ले जाती हैं मन के सूने बियाबान में। मेरी
रची थी कविता, मैंने रची थी कविता जो तुम्हें पसंद आनी थी, लेकिन हर बार जाने क्यों अप्रिय घट जाता है, संवरता नजर आता है कि बिखर जाता है। मैंने रची थी कविता जो तुम्हें पसंद आनी थी, लेकिन हर बार जाने क्यों अप्रिय घट जाता है, संवरता नजर आता है कि बिखर जाता है। तुम्हारे होठों का विद्रूप तीखेपन का तीर है, तुम्हारे होठों का विद्रूप तीखेपन का तीर है। कोई भी नई शुरुआत से पहले मोर्चाबंदी कर लेने को तुम चौकस, मैं या कि मेरी कविता। तुम्हारे होठों का विद्रूप तीखेपन का तीर है, कोई भी नई शुरुआत से पहले मोर्चाबंदी कर लेने को तुम चौकस, मैं या कि मेरी कविता। तुम तक पहुंचने से पहले दम तोड़ देती है, मेरी कविता तुम तक पहुंचने से पहले दम तोड़ देती है। सुनिए निर्मला ठाकुर की एक और कविता। कविता का शीर्षक है तुम्हारे जाने पर। अच्छा हुआ तुम चले गए, अब कुछ सोच समझ सकती हूं, उन संज्ञाहीन दिनों को एक नाम दे सकती हूं। अच्छा हुआ तुम चले गए, अब कुछ सोच समझ सकती हूं, उन संज्ञाहीन दिनों को एक नाम दे सकती हूं। रिक्तता की खाई मौन से भर सकती हूं, रिक्तता की खाई मौन से भर सकती हूं। अच्छा हुआ तुम चले गए, अब कुछ सोच समझ सकती हूं, उन संज्ञाहीन दिनों को एक नाम दे सकती हूं। रिक्तता की खाई मौन से भर सकती हूं। चलो तुम छोड़ गए गहरे पानी में, कोई बात नहीं। चलो तुम छोड़ गए गहरे पानी में, कोई बात नहीं। अब मोतियों की आप पहचान तो सकती हूं। चलो तुम छोड़ गए गहरे पानी में, कोई बात नहीं। अब मोतियों की आप पहचान तो सकती हूं। अच्छा हुआ तुम चले गए, अब कुछ सोच समझ सकती हूं, उन संज्ञाहीन दिनों को एक नाम दे सकती हूं। रिक्तता की खाई मौन से भर सकती हूं। मोतियों की आप पहचान तो सकती हूं, मोतियों की आप पहचान तो सकती हूं। और अब सुनिए निर्मला ठाकुर की एक और छोटी कविता। कविता का शीर्षक है प्यार तुम। प्यार तुम समय के पार जीवित हो, और मैं हूं और बीत रही हूं। प्यार तुम समय के पार जीवित हो, और मैं हूं और मैं बीत रही हूं। दर्पण के अंतराल में गहरे गहरे धंसते हुए तुम सागर मेरे। दर्पण के अंतराल में गहरे गहरे धंसते हुए तुम सागर मेरे। मैं मोम सी गलती तपती रीत रही हूं। मैं मोम सी गलती तपती रीत रही हूं। प्यार तुम समय के पार जीवित हो, और मैं हूं और मैं बीत रही हूं, और मैं बीत रही हूं। और अब सुनिए निर्मला ठाकुर की एक और कविता।
कविता का शीर्षक है छूना। स्पर्श में मौन की कितनी मुखर, कितनी गहरी भाषा। स्पर्श जोड़ती चली जाती है, जाने कितनी कितनी दूर। स्पर्श में मौन की कितनी मुखर, कितनी गहरी भाषा। स्पर्श जोड़ती चली जाती है, जाने कितनी कितनी दूर। बंद होठों में फूलों की खुशबू फूटती चली जाती है, कहीं भोर हो जाती है, आंखें डूबती चली जाती हैं। नदी की तह दर तह में मोती बन जाती है। बंद होठों में फूलों की खुशबू फूटती चली जाती है, कहीं भोर हो जाती है, आंखें डूबती चली जाती हैं। नदी की तह दर तह में मोती बन जाती है। स्पर्श का पारदर्शी प्यार, स्पर्श का पारदर्शी प्यार छलकता दमकता भीतर ही भीतर समोता चला जाता है सच। स्पर्श का पारदर्शी प्यार छलकता दमकता भीतर ही भीतर समोता चला जाता है सच। कैसे व्यक्ति संपूर्ण संसार बन जाता है, कैसे व्यक्ति संपूर्ण संसार बन जाता है।